ध्वनि और कंपन यानी वाइब्रेशन का अध्ययन हमेशा से ही वैज्ञानिकों को आकर्षित करता रहा है। उदाहरण के लिए एंथनी हॉलैंड नाम के एक वैज्ञानिक ने हाल ही में पूरी दुनिया को दिखाया कि कैंसर सेल्स को ध्वनि की निश्चित आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी से टारगेट करके उन्हें पूरी तरह से नष्ट किया जा सकता है। लेकिन चौंकाने वाली बात तो ये है कि प्राचीन भारत के ऋषि मुनि बीमारियों को ठीक करने के लिए ध्वनियों और मंत्रों का इस्तेमाल करते थे। प्राचीन ऋषियों ने बताया कि कई असाधारण उपलब्धियों को हासिल करने के लिए भी ध्वनि का इस्तेमाल किया जा सकता है। हिंदू धर्म के बारे में सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि प्रत्येक देवता को हमेशा ध्वनि वाद्य यंत्र के साथ वर्णन किया जाता है। इससे ये पता चलता है कि प्राचीन भारतीय ध्वनि के आध्यात्मिक और चिकित्सा के क्षेत्र में इसके प्रयोगों में कितने उन्नत थे। विभिन्न प्राचीन ग्रंथ ये बताते हैं कि मंत्र और ध्वनि का प्रयोग करके अदृश्य होने जैसे कई चमत्कार किए जा सकते हैं।